इस छोटे से मंकी का दिल उस वक्त टूट गया जब उसका मालिक घर में एक नया मंकी का बच्चा ले आया तो नया बंदर मालिक की गोद में बड़े प्यार से खेल रहा था, लेकिन पुराने मंकी को यह बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और गुस्से में आकर वो उसे भगाने की कोशिश करने लगा। तभी मालिक ने पुराने मंकी को गोद में ले लिया और उसके साथ कुछ ऐसा किया जिसे देखकर आप भी शॉक हो जाओगे। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि ये बिल्ली बच सके। तो उसने नए वाले को नीचे उतार दिया। बेचारा नया मंकी डर के मारे साइड में जाकर चुप